याद आता है वह दिन जब हमने देखा था पहली बार, शर्माती सी घबराती सी तुमको तुम्हारे ही पार, झुक गए थे नयन दोनों के और एक गुदगुदी सी हुई थी मेरे मन में, शायद तुम्हें भी हुई हो पर मैं ये कह नहीं सकता। और उसके बाद बस गई मेरे मन में तुम हमेशा के लिए। समय गुजरता गया, मैं करता गया इंतजार उस दिन की जिस दिन मैं कह सकूं अपने दिल का भाव। इसी भावना में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं और कई वर्ष बीत गए। मैं सोचता रहा बार बार, कैसे कहूं, क्या कहूं, किसे कहूं अपना भाव। कई बार रोका अपने आप को, टोका अपने आप को, पर ये दिल बेचारा माने भी ना। एक दिन मैं आया तुम्हारे बहुत पास, हाँ बहुत पास, हाँ तुम्हें कैसे पता चलता कि तुम्हें भी कोई प्यार करता है। परंतु नहीं, धीरे धीरे तुमको भी पता चला मेरे भाव का पता, और तुमने किसी के बहकावे में आकर उड़ा दिया था मेरे प्यार का मजाक। परंतु मैं तुमको दोष नहीं देता, देता हूं लोगों को जो बन गए थे दीवार मेरे रास्ते में और तुम उनके घेरे में खुशी महसूस करती हो और मुझे देख चला करती हो, शायद कोसा भी करती हो। कोस लो, तुम्हें मैं रोक नहीं सकता। मैं मजबूर हूं क्योंकि मैंने प्यार किया है तुमको, केवल तुमसे प्यार। मेरा प्यार मूक है, बोलेगा नहीं, मेरी आंखों में रहेगा। और जब जब तुम्हें देखेगा ताकि तुम्हें एहसास हो कि तुम्हें वो प्यार करता है जिससे तुम्हें नफरत है। अगर तुम्हें नफरत से प्यार है तो मुझे नफरत ही सही, ये तुम्हारा अधिकार है। पर याद रहे, हमारा भी अधिकार है तुम्हारे अधिकार के साथ। अगर तुम्हें हमसे नफरत है तो हमें तुमसे प्यार है। तुम मुझे रोक नहीं सकती, टोक नहीं सकती, क्योंकि ये मेरा अधिकार है तुम पर नहीं, अपने प्यार पर। उसका प्रयोग मैं कहीं भी कर सकता हूं। मेरा प्यार मेरे दिल की अमानत है, तुम कौन होती हो उसे रोकने वाली? रोक सकती हो तो रोको अपनी अमानत को, और वह अमानत है नफरत। रोक सकती हो उसे? शायद नहीं। इसी तरह मुझे भी अपने दिल से प्यार है, और मेरा प्यार भौतिक नहीं, स्वर्गिक है। डू यू अंडरस्टैंड? प्लीज नोट डाउन।